एक दिन एक खरगोश रास्ते में जा रही थी। अचानक उसकी नज़र एक छोटी सी बल्ली के बच्चे पर पड़ी, जो रो रही थी। खरगोश ने देखा कि बल्ली के बच्चे को चोट लगी है। वो फौरन उसके पास हो गया भागी। खरगोश ने अपने साथ घर ले जाकर उसे आराम दी। दिन भर खरगोश उसका ख्याल रखती रही। धीरे धीरे बल्ली की चोट ठीक होने लगी। अब वो दोनों साथ खेलते, दौड़ते और घास में लड़ियां लगाते, और बल्ली के बच्चे को खाना खिलाती। और खरगोश और बल्ली की दोस्ती अब सबके लिए मिसाल बन गई थी। खरगोश ने बल्ली को उनके घर छोड़ दी। बल्ली की माँ ने खरगोश का शुक्रिया अदा किया और खरगोश अपने घर की तरफ रवाना हुई। प्यारी कहानी सबको ये सबक मिलता है कि दोस्ती सिर्फ बोलने से नहीं, इंसानियत और प्यार से होती है, चाहे वो इंसान हो या जानवर।